हेलो स्टूडेंट्स, अ वेरी वार्म मॉर्निंग टू ईच एंड एवरी स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 5. डियर्स, हाउ आर यू ऑल? आई थिंक ऑल आर फिट एंड फाइन. सो स्टूडेंट्स, नाउ आई एम हियर विद द चैप्टर 50. ओके, एंड बिफोर द चैप्टर्स आर एक्सरसाइजेस कंप्लीटेड. आई होप सो यू ऑल हैव कंप्लीटेड एंड रिवाइज ऑल्सो. स्टूडेंट्स, सो नाउ यू ऑल हैव टू बी प्रिपेयर फॉर योर एनुअल एग्जाम. Okay, so these all the chapters are very very important for your exam. So let's complete this chapter today and also revise it well. Students, so the page number, chapter I have 50, and the name of the chapter is Scientist and Their Invention. Means in their chapter we are gonna to have some scientist, and also we will know about their invention. Means whatever invention were making are got by the scientist. Okay, so the page number which we are gonna to complete today, that is page number 57. Page number 57. So all of you bring out your book fastly. Sab apni book open kar lijiye. Okay, and start to see. Match the scientist in column A with their inventions in column B. Kya karna hai? In sare scientists, jab bhi aap dekh sakte hain. कॉलम ए में सारे क्या हैं? साइंटिस्ट के नेम हैं. ठीक है, सारे साइंटिस्ट हैं. दिस ऑल आर द साइंटिस्ट. एंड इन कॉलम बी यू हैव देयर साइंटिस्ट इन्वेंशंस. ओके, सो वॉट एवर इन्वेंशंस आर देयर ऑफ दिस साइंटिस्ट, यू हैव टू मैच विद देयर नेम. क्लियर? क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, सो नाउ लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट कॉलम, सेकेंड कॉलम. सो फर्स्ट साइंटिस्ट इज अबाउट वॉट? Archimedes. He is a scientist. And what about his invention? Let's come to see. Are you getting anywhere? One number? Yes. Principles of specific gravity. He inventions about the principle of specific gravity. So we will match to this Archimedes with this what? Invention. Clear? Next you have C.V. Raman. Next personality is called C.V. Raman. Yes. So, what type of invention he has done, or that's done by him, C.V. Raman? Let's come to see on second. Yes. Second, you can see two number, C.V. Raman. See there. Yes. इनके जो invention है, just इनके name के according है, ठीक है? इनके नेम के बेस पे है. सी वी रमन मीन्स रमन इफेक्ट. हिज इन्वेंशन वॉज अबाउट रमन इफेक्ट. रमन इफेक्ट. सो मैच इट विद दिस. ओके, सेकेंड साइंटिस्ट इज दैट चार्ल्स डार्विन. चार्ल्स डार्विन. यस, वॉट अबाउट हिज इन्वेंशन? थ्री नंबर. यस, ही वॉज द थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन. He was the theory of evolution. Okay students, so we were asking about the Charles Darwin. Yes, the invention is about this personality is called theory of evolution. Theory of evolution. Okay, so match it with this. Clear? Okay students, Charles Darwin means he was the theory of evolution. Second and fourth number you have Isaac Newton. Okay, and what about his invention? Four number. So can you see the four number? Yes, he is the Isaac Newton. He is the laws of gravitation. He is the laws of gravitation. Okay, so match it with second. Aapka hai Johannes Gutenberg. Yes, he is known as the art of printing. Johannes Gutenberg invention. What about his invention? That's about art of printing. He was famous in this. Second, Bruno Burge. Six number, Bruno Burge. Yes, so see there the number of Bruno Burge. Yes, Bruno Burge, his invention is about water drop lens. Match it with second, Vasant
वसंत नटार्जन, ओके वसंत नटार्जन इज देयर, सेवन नंबर, यस. सो लेट्स कम टू सी द इन्वेंशन ऑफ दिस पर्सनैलिटी. यस, ही इन्वेंशंस अबाउट वॉट? सोलर वॉटर प्यूरिफायर. सोलर वॉटर प्यूरिफायर मैच इट विथ सेकेंड एलेक्जेंडर फ्लेमिंग. एलेक्जेंडर फ्लेमिंग स्ट्रेंस हैव यू लिसन दिस साइंटिस्ट नेम? यस, हिज इन्वेंशन इज अबाउट आर इज द नोन इज नोन अबाउट वॉट? एट नंबर पेनिसिलिन. किस चीज़ का इन्वेंशन किया था इन्होंने? पेनिसिलिन. एलेक्जेंडर फ्लेमिंग. नेक्स्ट यू हैव जेसी बोस. नेक्स्ट जेसी बोस, यस, हिज इन्वेंशन इज अबाउट वॉट? क्रेस्कोग्राफ. क्रेस्कोग्राफ, सी देयर क्रेस्कोग्राफ, क्लियर? ओके, नेक्स्ट एलेक्जेंडर ग्राहम बेल. एलेक्जेंडर ग्राहम बेल, आई होप सो यू ऑल नो अबाउट हिज इन्वेंशन. यस, ही इन्वेंशन टू टेलीफोन. ठीक है, एलेक्जेंडर ग्राहम बेल, क्लियर? सेकेंड किर्क पैट्रिक मैकमिलन. किर्क पैट्रिक मैकमिलन, 11 नंबर. सी देयर द 11 नंबर, किर्क पैट्रिक मैकमिलन. यस, ही इन्वेंशन टू बाइसिकल. सी देयर इन्वेंशन टू बाइसिकल. ओके स्टूडेंट, सेकेंड यू हैव ग्रेजर मेंडल. ग्रेजर मेंडल 12 नंबर. यस, इनकी इन्वेंशन कौन सी इन्वेंशन थी? लॉज ऑफ इनहेरिटेंस. लॉज ऑफ इनहेरिटेंस, लॉज ऑफ इनहेरिटेंस. ओके स्टूडेंट, एंड सेकेंड वन इज अबाउट ग्रेजर मेंडल, 12 नंबर. यस, एंड वॉट अबाउट इट इन्वेंशन? दैट वॉज अबाउट द लॉज ऑफ इनहेरिटेंस. सेकेंड आपका है अल्फ्रेड नोबेल. अल्फ्रेड नोबेल 13 नंबर. अल्फ्रेड नोबेल, यस, ही इज ऑल्सो साइंटिस्ट. ही वॉज द ऑल्सो साइंटिस्ट एंड द इन्वेंशन इज अबाउट दिस पर्सनैलिटी इज कॉल्ड वॉट? डायनेमाइट. ओके, डायनेमाइट, यू कैन सी. एंड सेकेंड आपका है लुइस पैस्चर. लुइस पैस्चर एंड द इन्वेंशन विच ही वॉज डन? मॉडर्न माइक्रोबायोलॉजी. मॉडर्न माइक्रोबायोलॉजी जो है ये इन्होंने इन्वेंशन किया इसका लुइस पैस्चर ने. ओके, एंड 15 आपका है अर्नेस्ट रदरफोर्ड. अर्नेस्ट रदरफोर्ड, यस, ही वॉज द इन्वेंशन अबाउट न्यूक्लियर केमिस्ट्री. न्यूक्लियर केमिस्ट्री, क्लियर स्टूडेंट्स? सो लेट मी टेल यू एट वंस अगेन. यस, आर्किमिड्स. टेल मी अबाउट दिस आर्किमिड्स. फर्स्ट नंबर, कैन यू सी द फर्स्ट नंबर? यस, दैट वन, प्रिंसिपल ऑफ स्पेसिफिक ग्रेविटी. सी वी रमन इन्वेंशन वॉज अबाउट, टेल मी. सी वी रमन मीन्स रमन इफेक्ट. सी देयर बिलो टू दिस रमन इफेक्ट. एंड थर्ड नंबर, थर्ड नंबर वॉज अबाउट वॉट? चार्ल्स डार्विन. यस, हिज इन्वेंशन इज अबाउट थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन. फोर इसाक न्यूटन. फोर नंबर, यस, वेयर इज दैट? दैट्स योर लॉज ऑफ ग्रेविटेशन. सेकेंड जॉन्स गुटनबर्ग, आर्ट ऑफ पेंटिंग. नेक्स्ट ब्रूनो बर्ज, 6 नंबर. ब्रूनो बर्ज, यस, हिज इन्वेंशन इज अबाउट वाटर ड्रॉप लेंस. सेकेंड बसन नटार्जन, 7 नंबर, सोलर वाटर प्यूरिफायर. एलेक्जेंडर फ्लेमिंग. एलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ही वॉज इन्वेंशन अबाउट पेंसिलिन. सेकेंड जेसी बोस. क्रेस्कोग्राफ. नेक्स्ट एलेक्जेंडर ग्राहम बेल, यस, यू नो वेल अबाउट टेलीफोन. सेकेंड किर्क पैट्रिक मैकमिलन, मीन्स 11 नंबर. ही वॉज इन्वेंशन अबाउट बाइसाइकिल. सेकेंड ग्रेगर मेंडल, 12 नंबर. ग्रेगर मेंडल, लॉज ऑफ इनहेरिटेंस. ओके, इनहेरिटेंस. अल्फ्रेड नोबेल, दैट्स कॉल्ड डायनेमाइट. लुइस पाश्चर, ही वॉज इन्वेंशन अबाउट मॉडर्न माइक्रोबायोलॉजी. एंड अर्नेस्ट रदरफोर्ड. अर्नेस्ट रदरफोर्ड इज कॉल्ड न्यूक्लियर केमिस्ट्री. ओके स्टूडेंट्स, सो नाउ दीज आर द साइंटिस्ट विद द इन्वेंशन. क्लियर?
ओके सो लेट्स स्टार्ट टू कंप्लीट दिस एक्सरसाइज. फर्स्ट ऑफ ऑल यू मे राइट डाउन द नंबर्स एंड देन मैच दीज नंबर्स ओके विद देयर इन्वेंशन. And after completing, revise this exercise and also try to revise the earlier exercises. Clear? Okay. So do it today. Do your today's worksheet. Now next day again, we will be with a new chapter. Till then, students, now thank you. Have a good day.